हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल करंटपुर में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आरआरबी एनटीपीसी की टाइपिंग की डेट आ चुकी है और 12 अगस्त टाइपिंग की डेट आरआरबी ने आप लोगों के लिए दी है। जिन भी अभ्यर्थियों का सिलेक्शन टाइपिंग पोस्ट के लिए हुआ है लेवल 5 और लेवल 2 में, उन अभ्यर्थियों को आज से ही कम से कम 8-10 घंटे से टाइपिंग करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि अगर इससे कम आप टाइपिंग करेंगे तो आप टाइपिंग निकालने में असमर्थ हो जाएंगे। क्योंकि जो आरआरबी एनटीपीसी का टाइपिंग का जो शेड्यूल है वो ऐसा है कि आप लोगों को थोड़ी करने में परेशानी तो पड़ेगी, लेकिन करके ले जाएंगे। देखिए, सबसे बड़ा रोल है एक्यूरेसी का, जो कि 95% एक्यूरेसी मांगी है आरआरबी ने आपसे। तो सबसे बड़ा रोल हो जाता है एक्यूरेसी का, और स्पीड भी आना चाहिए साथ में। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो आपको पता होगा कि 30 वर्ड पर मिनट आरआरबी ने आपसे मांगे हुए हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग सीख रहे होंगे तो आपको पता होना चाहिए कि 30 वर्ड पर मिनट आपसे आरआरबी मांग रहा है विथ 95% एक्यूरेसी के। और अगर हिंदी में टाइपिंग आप करना चाहते हैं तो उसमें 25 वर्ड पर मिनट है विथ 95% एक्यूरेसी के। तो मेन खेल हो जाता है एक्यूरेसी का। अब आप एक्यूरेसी कैसे पहचानेंगे ये भी मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि आपने आरआरबी ने भी कहा है, नोटिफिकेशन में लिखा है कि 5% गलतियाँ माफ़ की जाएंगी। जैसे आपने इंग्लिश टाइपिंग करी और 300 वर्ड आपने टाइप किए। अब 300 वर्ड कैसे टाइप होंगे ये भी आपको बता दें। देखिए, आरआरबी आपके स्टॉक्स गुनेगा। स्टॉक्स का मतलब होता है जितने की आपने प्रेस करी है। एक की प्रेस करने पर आपका एक स्टॉक्स माना जाएगा, यानी कि आपने 5 बटन दबा दी, यानी कि आपके 5 स्टॉक्स हो गए। ठीक है, और वो 5 बटन सही दबना चाहिए, यानी कि जो अक्षर लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन में वही आपका दबना चाहिए, तभी आपका पूरा सही माना जाएगा। और आरआरबी ने ये भी कहा है कि हम 5 स्टॉक्स का एक वर्ड मानेंगे, यानी कि अगर आपने 300 स्टॉक्स किए हैं तभी आपके 300 वर्ड पूरे हो पाएंगे। और तभी आपकी, और 10 मिनट की जब टाइपिंग होना है तो जब 300 वर्ड आ जाएंगे और 10 का भाग देंगे तब आपका वर्ड पर मिनट निकल कर आ जाएगा, यानी कि 30 वर्ड पर मिनट। और अब जैसे आपने 300 वर्ड टाइप किए, 300 वर्ड टाइप करने का मतलब है 5% उनकी आपकी गलती माफ़ करी जाएंगी, यानी कि 300 का अगर 5% निकालेंगे तो 15 गलतियां जो होंगी वो आपकी माफ़ करी जाएंगी आरआरबी की तरफ से। अब 15 के ऊपर जितनी भी आप गलती करेंगे तो उन गलतियों में, जैसे कि एक वर्ड है, मान के चलिए 5 वर्ड का, तो उस वर्ड में कितने आपने स्टॉक्स गलत किए हैं, उस एक स्टॉक्स का आपका 10 स्टॉक्स जाएगा। मतलब अगर एक स्टॉक्स आपने गलत किया तो आपको 10 स्टॉक्स का खामियाजा भुगतना पड़ेगा, आपकी 5% गलतियां छोड़ने के बाद जितनी गलतियां आप करेंगे। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना आप लोग। और बैक स्पेस यूज होना नहीं है, तो बस भर गलतियां ना करें। ऐसी जगह से प्रैक्टिस करें जहां से आप कंफर्ट हो जाएं। और जहां मैं आपको तरीका बताऊंगा, 2-3 वेबसाइट बताऊंगा जहां बिल्कुल फ्री टाइपिंग हो रही है। देखिए, मैं खुद टाइपिंग कर रहा हूं, मेरा भी एनटीपीसी का एग्ज़ाम निकला हुआ है और मेरा एएसएम में भी सिलेक्शन है। और अभी जो लेवल 5 और लेवल 2 की जो कट ऑफ आई है उसमें भी मेरा सिलेक्शन है। जर्नल क्वालिफाई किया है मैंने, ओबीसी का अभ्यर्थी हूँ। ठीक है, तो जहाँ से मैं टाइपिंग कर रहा हूँ, जो मुझे बेस्ट लगी वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप लोग ज़रूर वहाँ से टाइपिंग करें। अगर आपको कहीं और अच्छा लगता है तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, ताकि मैं भी उसको चेकआउट कर सकूं कि क्या वो मापदंड जो आरआरबी ने दिए हैं नोटिफिकेशन में, क्या वो उन मापदंड पर खरे उतर रहे हैं या नहीं। क्योंकि अगर आपने लास्ट वक्त, अंतिम वक्त में आपने गलत निर्णय ले लिया तो ये आपके जीवन का सबसे बड़ी भूल होगी। तो अंतिम क्षण है आप लोगों के लिए, हम लोगों के लिए 24 दिन बाकी हैं, 23-24 दिन। और इन 23-24 दिनों को आपको कैसे कन्वर्ट करना है अपनी सक्सेस में, ये अब बात रह गई है। यानी कि टाइपिंग हर हाल में निकलना चाहिए। जितने बंदों का हुआ है, जो अभ्यर्थी पहले से टाइपिंग करते रहे उनको ध्यान देने वाली बात यह है कि एक्यूरेसी पर ज़्यादा फोकस करें, स्पीड तो उनकी निकल ही आएगी। और जो अभ्यर्थी नए से शुरुआत कर रहे हैं तो उनको दोनों लेकर चलना पड़ेगा, लेकिन
मैं एक सुझाव देना चाहता हूं कि स्टार्टिंग के कम से कम 5-6 दिन आप लोग एक्यूरेसी पर ध्यान बिल्कुल न दें, पहले स्पीड पर ध्यान दें। अगर आपकी स्पीड 35-40 वर्ड पर मिनट निकल के आ जाती है, उसके बाद फिर आप एक्यूरेसी पर काम करना चालू कर दें, ताकि आप एग्जाम हॉल में कम से कम इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट टाइपिंग निकाल कर आ जाएं। अब चलिए मैं आपको अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर ले चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि वो कौन सी वेबसाइट है जहां से आप फ्री में टाइपिंग कर सकते हैं आरआरबी एनटीपीसी की। चलिए तो कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते। आप लोग देख पा रहे हो कि मैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गया हूँ। एक्चुअली मेरे पास लैपटॉप है, ये देख सकते हैं आप, एचपी का लैपटॉप है और मैं एचपी के कीबोर्ड से ही टाइपिंग कर रहा हूँ। मैं आपको ये भी बता दूंगा कि आपको किस कीबोर्ड पर टाइपिंग करना है। चूंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैं सेपरेट वीडियो आपको बनाकर बता दूंगा। देखिए, अगर आप जैसे ही आप 2 प्रकार से कर सकते हैं, या तो आप आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट, जैसे मैं हिंदी फॉन्ट में करता हूं, आप लोगों के लिए आप इंग्लिश में करें या हिंदी में कोई दिक्कत नहीं है, जिसमें आप कंफर्ट हो उसमें टाइपिंग स्टार्ट कर दें। अब देखिए, जैसे ही आप आरआरबी टाइपिंग टेस्ट डालेंगे तो यहाँ पर देखिए पहले नंबर पर तो एक साइट आ जाती है, उसका नाम है टाइपिंग बे। आप इसको ओपन कर लेंगे तो ये भी बहुत बेहतरीन वेबसाइट है, इसमें आपको सब ऑप्शन मिल जाएंगे। देखिए क्या करना क्या है, यहाँ अब जब आप ऊपर जाएंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ इंग्लिश टू हिंदी टाइपिंग, हिंदी टू इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग आप दोनों कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए प्रैक्टिस के बगल में लिखा हुआ है कि आरआरबी एनटीपीसी क्लर्क, आरआरबी एनटीपीसी टाइपिस्ट, इन पर भी जाकर फ्री में प्रैक्टिस सेट अपना दे सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ बैक स्पेस हिंदी और इंग्लिश, इसका मतलब क्या हुआ, अगर बैक स्पेस में टिक है, जब तक टिक रहेगा तब तक आप बैक स्पेस इसमें यूज कर पाएंगे। मतलब कि अगर कोई वर्ड गलत हो गया है तो आप जो है उस वर्ड को सही कर पाएंगे। और अगर बैक स्पेस आपने हटा दिया तो जैसा आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम चाहती है वैसा ही सेम टू सेम आपका इसमें टाइपिंग होने लगेगा। और यहाँ से टाइम में आप नीचे जाएंगे तो देखिए 1 मिनट, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 30 मिनट और 60 मिनट तक आप कर सकते हैं एक बार में सिलेक्ट करके। और मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आप नए हो, टाइपिंग पहली बार सीख रहे हो, तो आप 5 मिनट से स्टार्ट करें। स्टार्टिंग में आप 10 मिनट नहीं ले लेना ताकि आपको बोरिंग ना हो, ठीक है। 5 मिनट से स्टार्ट करें और फिर कम से कम 15 मिनट तक जाएं। अगर आपकी टाइपिंग 10 मिनट की होनी है, आरआरबी एनटीपीसी की 10 मिनट की टाइपिंग है, तो आपको 15 मिनट का प्रैक्टिस करके जाना पड़ेगा। अब अगली वेबसाइट के बारे में आपको बता देता हूं मैं। फिर से हम वही सर्च करेंगे आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट, और यहाँ पर जैसे ही और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक वेबसाइट मिल जाएगी इंडिया टाइपिंग के नाम से। यहाँ पर अब देखिए ये वेबसाइट जो है rknavada.online के नाम से, ये तो पेड वेबसाइट है, इसलिए मैं पेड वेबसाइट आपको नहीं बताऊंगा। यहाँ पर देखिए दूसरे पेज में हम देख लेते हैं, वरना आप लोग नाम याद कर लीजिए इंडिया टाइपिंग। अब मैं आपको सीधे ओपन करके दिखाता हूँ क्योंकि यहाँ पर सर्च में नहीं आ पा रही है। यहाँ पर देखिए इंडिया टाइपिंग मैंने ओपन कर लिया क्योंकि मैं इसमें भी ऑनलाइन टाइपिंग करता रहता हूँ। तो यहाँ पर जैसे ही आप करेंगे देखिए टाइपिंग ट्यूटर भी दिया हुआ है, आप यहाँ से टाइपिंग सीख भी सकते हैं, आपको किसी भी टाइपिंग मास्टर की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट, हिंदी टाइपिंग टेस्ट, कुर्ती देव, यूनिकोड, मंगल, कैरेक्टर, हर चीज आपको मिल जाएगा। इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट जैसे ही आप क्लिक करेंगे ऐड आएगा, ऐड को आपको काट देना है, यानी कि स्किप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए इंडिया टाइपिंग में थोड़ी इंटरफेस ऐसा है, आपको नाम डालना पड़ेगा, यहाँ पर टाइम सिलेक्ट करना है और आपको पैसेज सिलेक्ट कर लेना है। अब देखिए कितने 200 पैसेज डले हुए हैं इनके पास, तो आप लोग अगर इतने पैसेज लगा लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप मेहनत से लगाएंगे तो आपका टाइपिंग जरूर निकल जाएगा, ठीक है। तो एक तो ये हो गई। आपको तीसरी वेबसाइट में बता देता हूँ, टाइपिंग वाला के नाम से है, टाइपिंग वाला। देखिए टाइपिंग वाला के नाम से, इसमें भी मैंने टाइपिंग करी है क्योंकि मेरा जूनियर असिस्टेंट में जब टाइपिंग हुआ था तब मैंने इसी में टाइपिंग की थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको एक लॉगिन आईडी पासवर्ड अगर आप बना लेंगे तो जो यहाँ पर रैंकिंग चल रही है यहाँ पर आपका नाम भी आने लगेगा जितना आपका स्पीड होगा। और इनका आप फेसबुक पेज भी फॉलो कर सकते हैं, इनसे कोई चीज अगर पूछना है तो भी पूछ सकते हो। इनका जो बताने का तरीका वो भी अच्छा है, वो तुरंत जवाब भी दे देते हैं।
यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, देखिए इनका जो इंटरफेस है टाइपिंग वाला का, यहाँ पर देखिए इनके भी बहुत सारे प्रैक्टिस सेट डले हुए हैं, कम से कम इन्होंने डाल रखे हैं, हिंदी के डाले हैं इन्होंने 88। अब अगर इंग्लिश की अगर बात करें, देखिए क्योंकि मैं हिंदी टाइपिंग करता हूँ, यहाँ से देखिए भाषा एवं फॉन्ट आप चेंज कर सकते हैं, इंग्लिश कर सकते हैं, कुर्तीदेव कर सकते हैं, मंगल कर सकते हैं, या हिंदी रेमिंगटन गेल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इंग्लिश में जाएंगे अगर हम, तो इंग्लिश में जाने के बाद आप देख सकते हैं ये आपका इंटरफेस आ जाएगा इंग्लिश टाइपिंग के लिए। और यहाँ से आप नीचे सेट टाइम दिया हुआ है, यहाँ से आप टाइम चेंज कर सकते हैं 30 मिनट तक। तो टाइपिंग वाला में आपको 30 मिनट तक का टाइम मिल जाएगा, 1 मिनट से लेकर आप जिसमें अपना कंफर्ट महसूस करें उसमें आप टाइपिंग कर सकते हैं। आपको मैंने 3 वेबसाइट वो भी फ्री बता दी है, जो अभ्यर्थी पैसे खर्च करने के मूड में नहीं है या असमर्थ है वो पैसे खर्च करने में, तो यहाँ से जाकर वो फ्री में टाइपिंग सीख सकता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताना कमेंट में, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।